is. He stands in the esteemed company of Shah Rukh Khan and Hrithik Roshan, who also won their debuts as well as another award in the same year. So well done and more power to you. I also feel especially privileged because I think one of Vivek's first interviews was done. Understanding of Marathi films came from Pinjra, came from Jaitre Jait, came from all I have seen in the last few years is incredible. Last year was a great learning experience for me. I mean, I saw films like Notebook, Katyar Kaljat, Court, Killa. I mean, it was just like a, you know, an entire smorgasbord of great films to watch, not knowing which to choose, which to reject. So it's fantastic, the kind of strides. It reminds me of Bengali cinema in the 70s when, you know, movies made so much impact and yet everything was so simple and so beautifully said. So more power to Marathi cinema. And Filmfare recognized that excellence must be awarded. We already had the South Awards, the Bollywood Awards, and it just seemed like a natural progression. So thank you guys for making the first installment of the Filmfare Awards of Marathi so successful. And we want your blessings for the next installment as well. Thank you so much. Thank you, Mr. Pillai. May I kindly request Mr. Oberoi to say a few words? Well, it's like a homecoming here today for me. Thank you, Jitesh, for the warm words. Many things have changed in the last 14 years, but the affection, the warmth has only grown, and it's wonderful to feel that every single time I meet with him. Filmfare has always been special. Like Jitesh said, I think it was a dream debut for me. Har ek actor ka ek sapna hota hai ki wo jo khubsurat black lady hai wo uske ghar aaye aur mere liye 2002 jab mera debut hua 2003 ke film fair mein I was fortunate ki teen categories mein best actor best supporting and best debut mujhe nomination mila aur do khubsurat black ladies main apne saath ghar le gaya us saal. And it was an incredible experience. I still look at that and it inspires me to work harder, do better. So I think Filmfare stands for many things. Marathi cinema, mera aisa mat hai, mera aisa opinion hai ki jis rapid rate se grow kar raha hai. Bahut sare hum jaise Hindi cinema mein kaam karte hain, hamare liye ek margdarshan ban raha hai. कि लोग इतने अलग किस्म की स्टोरीज इतने नॉवल थॉट्स जो एक ज़माने में आप मलयालम सिनेमा में देखा करते थे या बंगाली सिनेमा में देखा करते थे जैसे मराठी साहित्य जैसे विजय तेंदुलकर जी हैं तो उनके जब आप प्लेज उनका जब आप काम देखते हैं पढ़ते हैं तब आपको लगता है कि कितने उच्च स्तर का काम है इट्स रियली अनदर लेवल ऑफ लिटरेरी जीनियस दैट वी हैड इन मराठी इट्स great strong bedrock that exists aur ab mujhe lag raha hai ki wo kahin na kahin marathi cinema mein bahut khoobsurti se reflect bhi kar raha hai kuch filmein maine dekhi hain jo mujhe bahut pasand hai jaise yellow hai killa aapne bataya court balak palak aur commercial filmein bhi jaise mere dost ne ki hai lai bhari to wo bhi mujhe bahut acha laga lekin I feel that this is a golden period सिनेमा जो हैं वो एक तरह से आपको सपने देते हैं सपने देखने का एक मौका देते हैं और कर्म जो मेरी कंपनी है वो कोशिश करती है सपने पूरे करने के लिए तो ये एक कॉमन ग्राउंड हम दोनों के बीच रहा है आज जो कॉमन मैन है जो आम आदमी है जो मेहनत करता है पिछले कुछ साल जब मैं इस बिजनेस में उतर के इस तबके के लोगों के साथ मेरे कस्टमर्स के साथ जब मैंने इंटरेक्ट किया तो मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला कि गरीबों की क्या क्या प्रॉब्लम्स आती हैं और उन प्रॉब्लम्स को मद्देनज़र रखते हुए एक सोशल एंटरप्रेन्योरशिप मॉडल में लोग हमेशा सिर्फ बिजनेस प्रॉफिट के लिए करते हैं तो हमने प्रॉफिट को लास्ट रखा हमने कहा पहले हम क्वालिटी देंगे उसके बाद हम एडजस्टमेंट देंगे लोगों के लिए और हर चीज़ को इस तरह स्ट्रक्चर किया कि कस्टमर कम्स फर्स्ट और उससे हमें कस्टमर ने खूब सक्सेस दिया हमारे जितने प्रोजेक्ट्स रहे
शाहपुर में जो हमारा पहला प्रोजेक्ट रहा, जिस इलाके में शायद किसी और डेवलपर ने 1.5-2 हज़ार घर भी नहीं बेचे होंगे, वहाँ पे हमने 9,000 से ज़्यादा घर बेचे, वो भी 1-2 साल के पीरियड के अंदर ही अंदर। आज बहुत सारे लोग हैं, क्लियर है ऑडियो आपका? ओके, चलिए। तो आज बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो झोपड़पट्टी में रहते थे, स्लम्स में रहते रहा करते थे, और उनके लिए ज़िंदगी बहुत मुश्किल थी। बच्चों के लिए सिक्योरिटी नहीं, स्कूल्स नहीं, हेल्थ केयर नहीं, ओपन गटर्स हैं, सुअर्स हैं। कुछ कहानियां बहुत डरावनी ऐसी भी सुनी कि जहां भाड़ा लेने लोग आते थे तो अगर भाड़ा नहीं तैयार है तो घर के अंदर तोड़फोड़ कर लेते थे, बच्चा उठा के ले चले जाते थे, ऐसी भी कहानियां हमने सुनी है। तो ये जो पॉवर्टी ट्रैप है, इसके अंदर एक बार इंसान फंस जाता है, गाँव से गरीब, क्रॉप फेलियर के बाद काम नहीं है, मुंबई आता है, शहर में मेहनत करने की कोशिश करता है, उसका एक सपना है कि मुझे एक रहने के लिए छत मिल जाए मुंबई में। अब मैं अगर आपको कहूं कि जितना वो भाड़ा दे रहा है उतने ही में अगर वो अपना खुद का घर ले पाए तो कितना बड़ा सपना पूरा होगा उसका। तो हमने जो कोशिश की कि महज 7,900 रुपये, आज हम देखते हैं कि 7,900 रुपये में क्या मिलता है, एक मोबाइल फ़ोन मिलता है, 7,900 रुपये में अच्छी सी थोड़ी सी छोटी मोटी ज्वेलरी बन जाती है, एक सूट खरीदने जाएं तो शायद 7,900 से ज़्यादा खर्चा आएगा उसमें। हमने एक टारगेट रखा कि 7,900 रुपये का हर महीने का इंस्टॉलमेंट। जैसे कोई घर खरीदने जाता है, उसके पास बैंक अकाउंट नहीं है, तो हम कहते हैं कोई बात नहीं, आप हमारे पास आइए, हम आपका बैंक अकाउंट खुलवाएंगे। जनधन योजना प्रधानमंत्री ने क्रिएट की है, उसके तहत हमने कई हज़ार बैंक अकाउंट्स खुलवाए हैं लोगों के लिए। बैंक्स भी बहुत अच्छी तरह से कोऑपरेट कर रहे हैं। आपके पास डॉक्यूमेंटेशन नहीं है कि भाई मेरी पिछली हिस्ट्री, मैंने टैक्स नहीं भरा है, मुझे घर के लिए लोन कैसे मिलेगा? लोन चाहिए, हम लोन दिलाएंगे। लोन के लिए जब गारंटी की ज़रूरत पड़ती है कि भाई ये परफॉर्म करेंगे कि नहीं करेंगे, तो इनिशियल जो गारंटीज़, जब लोन डिसबर्समेंट होता है, जब कोलैटरल नहीं है आपके पास तो कोई देने के लिए तैयार नहीं होता है, वो गारंटी हम देते हैं। तो हमारा अनुभव इतना अच्छा रहा जब हमने ये सिस्टम शुरू किया, तो बहुत सारे लोग हिंदुस्तान में एक चीज़ बहुत ज़्यादा मिलती है और फ्री में मिलती है, वो एडवाइस। बहुत ज़्यादा लोगों ने हमें एडवाइस किया कि ये मत करो, क्या कर रहे हो, बहुत नुकसान हो जाएगा, जितना कमाया है सब लॉस हो जाएगा। तो हमने कहा ठीक है, हमारा लॉस होगा, हम देखेंगे। हमारा अनुभव इतना बढ़िया रहा, गरीब इतना ईमानदार है। जब हम NPA की बात, आजकल पेपरों में तो चली रही है पिछले 6 महीनों में, जब NPA की बात कहते हैं, नॉन पेमेंट की जब बात कहते हैं, डिलिंक्वेंसी की जब बात कहते हैं, तो हमारी डिलिंक्वेंसी रेट सिर्फ 1.17% है। यानी कि हर 100 घर में से एक घर ऐसा सिचुएशन में आता है कि वो पेमेंट नहीं कर पाता, और वो भी कभी कभी जेन्यून कारण की वजह से, कि जो ब्रेड अर्नर है, जो अर्निंग मेंबर है, वो बेचारा गुजर गया। उसके लिए भी अभी हमने लाइफ इंश्योरेंस टाई अप किया है, और ऐसा लाइफ इंश्योरेंस टाई अप किया है कि अगर 6 महीने बाद, भगवान न करे, बट कमाने वाला गुजर जाए, तो उसकी फैमिली के लिए जो घर है, वो घर की जो बाकी की कीमत है, जो रकम है, वो लाइफ इंश्योरेंस एजेंसी पे करेगी, उसका प्रीमियम हमने उसके अंदर इंक्लूड किया, स्ट्रक्चर ऐसे बनाए। तो हमने बहुत सारी ऐसी नॉवल स्कीम्स की। जब हम घर बनाने लगे तो लोगों ने कहा कि यार अगर रिक्शे वाले को घर बेच रहे हो तो स्विमिंग पूल बनाने की क्या ज़रूरत है? मैंने कहा क्यों, आपके घर के बच्चों को स्विमिंग पूल मिल सकता है, रिक्शे वाले का, हाथ गाड़ी वाले का, उसके बच्चे को स्विमिंग पूल क्यों नहीं मिल सकता, क्यों नहीं? तो और इसका हमें बहुत ज़बरदस्त रिस्पॉन्स मिला। जिस तरह से हमने एमिनिटीज सोची कि एक लो इनकम ग्रुप हाउसिंग सोसाइटी के अंदर हाई क्वालिटी बिल्डिंग्स, लिफ्ट्स के साथ में, एल्यूमिनियम फ्रेंच विंडोज़ के साथ में, खूब रोशनी हो घरों के अंदर, फ्लोरिंग, टाइलिंग, लोग घर बेच देते हैं, नल नहीं बेचते। इतनी चिंदी चोरी भी करते हैं लोग कि यार हम क्यों नल का पैसा दें। अच्छे अच्छे एक एक फिटिंग के साथ में रेडी, आपका जो साधारण जो आपको अच्छा ठीक ठाक किचन बना के, गार्डन्स, स्विमिंग पूल, क्लब हाउस, बच्चे चल के स्कूल जा रहे हैं आपके कंपाउंड के अंदर ही, बहुत सारी चीज़ें हैं, मेडिकल फैसिलिटीज़, ऐसी ऐसी चीज़ें हमने लाई हैं जिसकी वजह से लोगों की जिंदगियां बदल गई। इसलिए हम हमेशा कर्म के लिए कहते हैं कि हम कर्म सिर्फ घर बनाते नहीं हैं, घर बसाते भी हैं। तो ये एक थॉट प्रोसेस है, एक विचारधारा है। हाँ, इसके अंदर मेरी प्रॉफिट परसेंटेज बहुत कम होती है। मैं जब
बड़े बड़े फंड से बात करता हूँ, बहुत एक्साइट होते हैं, अरे आप इतने वॉल्यूम में घर बना रहे हैं, हम भी इन्वेस्टमेंट करना चाहेंगे. मैंने कहा ठीक है, लेकिन आप नहीं करोगे. कहते क्यों, हम कह रहे हैं हम करना चाहते हैं. मैं कहता हूँ नहीं, मैं कह रहा हूँ आप नहीं करोगे. जब हम उनको कच्चा चिट्ठा दिखा देते हैं कि भाई सिर्फ इतना प्रॉफिट है, तो बोलते 3 साल में सिर्फ इतना प्रॉफिट, इतने कम प्रॉफिट में आप धंधा क्यों कर रहे हो. बस हम सिर्फ धंधा नहीं कर रहे हैं, हमारे लिए एक सोशल री इंजीनियरिंग है, एक सोशल इम्पैक्ट हम क्रिएट कर रहे हैं. बहुत सारी ऐसी औरतें हैं जिनका ये पहला घर बन रहा है. जब पहला घर एक औरत का बनता है तो उसको जो सेंस ऑफ सिक्योरिटी मिलती है कि मेरे बच्चे सेफ हैं. हमारे लोअर तबके में हिंदुस्तान में अभी भी औरत पर बहुत शोषण होता है. हम वुमेन एम्पावरमेंट की बात तो करते हैं, लेकिन अभी भी मर्द दारू पी के पिटाई करता है. अब जब उसका घर है तो हम उसे शक्ति देते हैं और कहते हैं अगर कोई आपको कुछ करे उसे घर से बाहर निकाल करो, क्योंकि ये घर आपका है. आप किसी पे रेंटल के लिए निर्भर नहीं हो, आप किसी और पे निर्भर नहीं हो कि वो मुझे घर से निकाल देगा तो मैं कहाँ जाऊँगी. ये घर आपका है. ये एक अलग किस्म की सशक्तिकरण है. इट्स अ डिफरेंट लेवल ऑफ एम्पावरमेंट. सो वी आर ट्राइंग टू सोशली री इंजीनियर. दिस इज अ ड्रीम दैट वी शेयर विथ फिल्म फेयर नाउ. एन आइडिया वॉज कि फिल्म फेयर मराठी पूरे महाराष्ट्र में लोग देखेंगे और उनको हम जागृत करेंगे कि ये एक ऑप्शन आपके लिए अवेलेबल है. अब हम मुंबई, थाने, केलवे रोड, नागपुर, नासिक, पुणे, ये सारे सेंटर्स में एक्सपैंड कर रहे हैं. जनवरी 27 को हम एक बहुत बड़ा लॉन्च भी करेंगे जहाँ पे हम लोगों को और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देंगे कहाँ हमारे प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं. और सिंपल है, 7,900 रुपये आप भर रहे हैं 100 महीने तक. सिंपल, एज सिंपल इज दैट. कोई हिडन कॉस्ट नहीं है, कोई हिडन एजेंडाज नहीं है. 7,90,000 का घर बता के 15 लाख में, 16 लाख रुपये में हम नहीं बेच रहे हैं. इस एज सिंपल इज दैट. उसमें जो इंटरेस्ट का कॉम्पोनेंट्स आ रहे हैं, सबवेंशन के कॉम्पोनेंट्स आ रहे हैं, हमारी कंपनी बेयर करती है. हम एक्चुअली अफोर्डेबल इन द रियल सेंस क्रिएट करना चाहते हैं. सो दिस इज समथिंग आई वॉन्ट टू शेयर विथ यू अबाउट माई कंपनी. इफ दीज लवली पैनलिस्ट बेयर विथ मी फॉर 2 or 3 minutes मोर, मैं आपको एक छोटा सा टेस्टिमोनियल दिखाना चाहूँगा. आईड लाइक टू शेयर इट इफ वी कैन प्ले दैट टेस्टिमोनियल वीडियो. ये हमारे एक्चुअल कस्टमर्स हैं, एक्टर्स नहीं हैं. एक्चुअल कस्टमर्स हैं जिन्होंने हमारे घर खरीदे और उनकी जिंदगी में क्या बदलाव आया. मराठी में है, नीचे अंग्रेजी में सब टाइटल्स भी हैं. So if we can play that, thank you. सर लोग मुझे पूछते हैं कि ये सब बिल्डिंग्स जो हैं ये आपने कंप्यूटर ग्राफिक्स से बनाई हैं कि रियल. तो हम बोलते हैं प्लीज आ जाइए शाहपुर में और लोकेशन पे देखिए कैसे लोग जी रहे हैं, कितनी क्वालिटी की बिल्डिंग है. और कुछ मीडिया वाले दोस्त भी पूछ रहे थे कि हमारे लिए, तो आपके लिए मेरी तरफ से स्पेशल डिस्काउंट. थैंक यू. मैं